बर्फ से ढकी पहाड़ियों में एक छोटा सा घायल परिंदा जमीन पर पड़ा था। उसके पंख में चोट थी, वो उड़ नहीं पा रहा था। दूर से एक काला भालू आ रहा था। सब उससे डरते थे, पर वो परिंदे के पास आकर रुक गया। उसने परिंदे को अपने फर में संभाल लिया। ठंडी रात में अपनी गर्म सांसों से उसे बचाता रहा। पहली बार किसी ने भालू की आंखों में दया देखी थी। सुबह होते ही भालू ने पत्तों का एक छोटा सा घर बनाया और रोज उसे खाना लाकर देता। परिंदा धीरे धीरे ठीक होता गया और एक दिन वो आसमान में उड़ गया। छोटे पंख पर पूरी आजादी। तभी शिकारियों की गोली चली। निशाना भालू था। परिंदा तुरंत नीचे आया, अपने पंखों से शिकारियों के चेहरे पर मारने लगा। शिकारी घबरा गए। भालू बच गया। थका हुआ परिंदा भालू की गर्दन पर बैठ गया। भालू मुस्कुराकर बोला, तू छोटा है, पर तेरे दिल ने मुझे बचा लिया। और पहाड़ों ने देखा, कभी कभी जिंदगी किसी छोटे से बचती है।